नमस्कार दोस्तों, मैं विनायक यादव आप सबका स्वागत करता हूं हमारे चैनल होप फॉर दिव्यांगजन में। दोस्तों, आज यह वीडियो सभी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए लाया हूं जो कि सीजीएल के पैटर्न से रिलेटेड हैं। सीजीएल के पैटर्न में डेस्ट यानी कि डेटा एंट्री टेस्ट इंक्लूड किया गया है। सभी के डाउट्स हैं कि डेस्ट को कौन कौन से कैटेगरी वाले व्यक्ति दे सकते हैं और कौन कौन से व्यक्ति नहीं दे सकते। तो इस वीडियो में हम जानेंगे विच कैटेगरी आर एलिजिबल फॉर डेस्ट एंड विच आर नॉट एलिजिबल फॉर डेस्ट, और इसको एक्सेप्ट करने के लिए क्या लगेगा, कौन सा सर्टिफिकेट लगेगा, वह भी हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर पूरा आपको जानकारी देता हूँ। दोस्तों, हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आ गए हैं। आप यहाँ पर पॉइंट नंबर 13.8.11 देख सकते हैं। यहाँ पे डेटा एंट्री स्पीड टेस्ट के बारे में दिया गया है। मॉड्यूल 2 में सेक्शन 3 में यह डेटा एंट्री स्पीड टेस्ट यानी कि डेस्ट होगा। 15 मिनट का आपको इसमें टाइम दिया जाएगा। इसमें करना क्या है, 2000 वर्ड की डिप्रेशन आपको टाइप करने हैं 15 मिनट में। अब दोस्तों, यह कौन कौन से पोस्ट के लिए है? यह सभी पोस्ट जो भी एसएससी में है उसके लिए यह अनिवार्य है। और दोस्तों, यहाँ पर एक मेन बात है, यह टेस्ट क्वालिफाइंग इन नेचर है, यानी कि इसके मार्क्स नहीं है, सिर्फ आपको यह टेस्ट क्वालिफाई करना है। उसके बाद दोस्तों, पॉइंट नंबर 13.8.11.6 में पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। सभी के क्वेश्चंस थे कि पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स में क्या सभी को डेटा एंट्री टेस्ट देना है। तो दोस्तों, ओएच कैटेगरी जो भी व्यक्ति आते हैं जिनके हैंड अफेक्टेड हैं, वह व्यक्ति सिर्फ इस टेस्ट को छोड़ सकता है। उसके लिए भी आपको एक सर्टिफिकेट सबमिट करनी होगी, एनेक्स्चर 16, जो कि इसी नोटिफिकेशन के लास्ट में आपको मिल जाएगा। वह आपको उसका प्रिंट आउट निकालना है और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाकर आपको डॉक्टर से वह सर्टिफिकेट साइन करवाना है, जिसमें डॉक्टर आपको यहाँ पे दिया गया है सिविल सर्जन गवर्नमेंट हेल्थ केयर में जाके आपको वह सर्टिफिकेट बनवाना होगा, जिसमें वह डिक्लेयर करेगा कि ही इज़ परमानेंटली अनफिट फॉर टाइपिंग टेस्ट। तब वह कैंडिडेट इस एग्ज़ामिनेशन को छोड़ सकता है। और जो भी कैटेगरी इसके अलावा हैं, वीआई कैटेगरी, एचआई कैटेगरी और डी एंड ई कैटेगरी में जो व्यक्ति आते हैं, ओएच कैटेगरी में जो भी हैंड अफेक्टेड वाले व्यक्ति नहीं आते, उनको सभी को यह टेस्ट देना अनिवार्य है, ऐसा यहाँ पे दिया गया है। पॉइंट नंबर यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ऑल अदर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स आर नॉट एलिजिबल फॉर एक्सेप्शन फ्रॉम टेस्ट, यानी कि सभी को देना है। अब बात करते हैं वीआई कैटेगरी के लिए, यानी कि वीएच विजुअली इम्पेयर्ड हैंडीकैप कैंडिडेट्स के लिए जो स्क्राइब यूज़ कर रहे हैं उनको 5 मिनट एक्स्ट्रा दिया जाएगा, यानी कि आप सभी को 20 मिनट एक्स्ट्रा दिया जाए 20 मिनट दिया जाएगा इस टेस्ट के लिए। अब इसमें जो भी कैंडिडेट स्क्राइब यूज़ कर रहे हैं उनको डेटा पैसेज रीडर प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि आपको पैराग्राफ पढ़ के बताएगा और आपको टाइपिंग करना है। यानी कि यदि आप स्क्राइब लेकर जा रहे हैं तो आपका स्क्राइब डिस्क्राइब करेगा और टाइपिंग आपको ही करना है। यदि आप स्क्राइब नहीं लेके जाते हैं तो वहाँ पे डेटा रीडर एक प्रोवाइड किया जाएगा, वह आपको सारा डेटा पढ़ के बताएगा और आपको टाइपिंग करनी होगी। दोस्तों, एनेक्स्चर 16 फॉर्म यह रहा, आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है फॉर्म ऑफ मेडिकल सर्टिफिकेट टू बी प्रोड्यूस्ड बाय ओएच कैंडिडेट विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी हु सीक एक्सेप्शन फ्रॉम अपीयरिंग द डेटा स्किल टेस्ट। यहाँ पे इस फॉर्म का आपको प्रिंट आउट निकालना है और इसको आपको हॉस्पिटल में ले जाना है। डॉक्टर यहाँ पे सब आपका
यह सब भर देगा और परसेंटेज यहाँ लिख के यहाँ पे अपना साइन, स्टैम्प और हॉस्पिटल का स्टैम्प और डेट यहाँ पे दे देगा। यहाँ पे सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट और फ़ोटो यहाँ पे आ जाएगा। बस यह सर्टिफिकेट आपको एनेक्सर 16 देना होगा, तो आप टाइपिंग टेस्ट को एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पूरा समझ आया हो। जो भी आपके डाउट्स हैं आप कमेंट कॉलम में पूछिए, उसका जवाब दिया जाएगा। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।